अरे बाप रे बाप, मैंने कल ही नई गाड़ी खरीदी और उसे एक चोर ने चुरा लिया और वो यहीं से भाग रहा है। लेकिन जो गाड़ी चोरी की है, आज उसका गाड़ी का पापड़ बनेगा। मुझे तो लगता है यही गाड़ी चोरी का होगा, लेकिन इसे देखने से पहले रुक जा बेटे, अगर तूने मुझे इग्नोर किया तो तेरी माँ मर जाएगी। अगर तू अपनी माँ को बचाना चाहता है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट में जय माता दी लिख। सच में इसका पापड़ बन गया।